Hello everyone, how are you all? I hope you all are doing well. This is our English class. In this class I will teach you sound of vowel E and I. हम E और I vowel का sound सीखेंगे. लास्ट वीडियो में हमने A vowel का sound सीखा था. vowels कितने होते हैं? 5 होते हैं. That is A, E, I, O and U. अब इसमें हम E vowel और I vowel का sound सीखेंगे. पहले मैं आपको ई वॉवल का साउंड बता देती हूँ, फिर हम उसके कुछ वर्ड्स पढ़ेंगे. ठीक है, देन आपको आई वॉवल का साउंड बताऊंगी. ई वॉवल, ई का साउंड ई, पी ई जी पैग, एल ई जी लेग, एच ई एन हैन, टी ई एन टेन. अब यहाँ देखिए ई डी लिखा है. ई डी का साउंड क्या आ जाएगा? एड, एड. ठीक है, ई डी का साउंड क्या होता है? एड. तो बीईडी क्या हो जाएगा? बेड. एफईडी फेड, एलईडी लेड, आरईडी रेड, डब्ल्यूईडी वेड. नाउ ईटी का साउंड क्या होता है? एट, एट होता है. जीईटी गेट, एमईटी मैट, एनईटी नेट, पीईटी पैट, डब्ल्यूईटी वेट. ठीक है, नेक्स्ट है ई डबल एल. ई डबल एल का साउंड क्या होता है? एल, एल, ई डबल एल एल. बी ई डबल एल बैल, एफ ई डबल एल फेल, एस ई डबल एल सेल, टी ई डबल एल टेल, डब्ल्यू ई डबल एल वेल. ठीक है, तो ये ई वॉवल का साउंड था. अब आई का देखते हैं. देखो आई का साउंड होता है ई. आई पी इप होता है. आई डबल एल इल होता है. आई टी इट होता है. तो अब इन्हीं पे कुछ बेस्ड, ये आई के साउंड पे बेस्ड यहाँ कुछ वर्ड्स हैं, जैसे टी आई एन टिन, पी आई एन पिन, के आई सी के किक, एल आई सी के लिक. ठीक है, तो आई पी का साउंड क्या बताया मैंने? इप होगा. तो डी आई पी डिप, एच आई पी हिप, एल आई पी लिप, एस आई पी सिप, टी आई पी टिप. आई डबल एल क्या होता है? इल होता है. तो बी आई डबल एल बिल, एफ आई डबल एल फिल, एच आई डबल एल हिल, पी आई डबल एल पिल, डब्ल्यू आई डबल एल विल. ठीक है, देन आता है आई टी इट, बी आई टी बिट, एफ आई टी फिट, एच आई टी हिट, पी आई टी पिट, एस आई टी सिट. तो ये आई वॉवल के साउंड थे, ये ई के थे और ये आई वॉवल के साउंड थे. सभी को इनको अच्छे से पढ़ना है. जितने आप ज्यादा वर्ड्स पढ़ेंगे आपको उतने जल्दी रीडिंग आएगी. यहाँ पे आप कुछ अपन को मिसिंग लेटर्स फिल करना है, जैसे पी डैश जी. तो ये है पैग की स्पेलिंग, पी ई जी पैग. देन एल आई सी के लिक, ये रही लिक की स्पेलिंग. देन ये एस एल, तो एस ई डबल एल सेल. देन आर डैश डी, तो आर ई डी रेड. अब हमें करेक्ट ऑर्डर में लिखना है. इन्होंने अनस्क्रैम्बल कर दी स्पेलिंग्स को, उन्हें हमें करेक्ट ऑर्डर में लिखना है. जैसे क्या है ये? हैन है, तो हैन की स्पेलिंग क्या होगी? एच ई एन, हैन. ये क्या है? पिन है, तो पी आई एन पिन. ये क्या कर रहा है? किक कर रहा है. किक करना मतलब लात मारना, है ना? तो के आई सी के किक. तो हमने कौन से साउंड सीख लिए इसमें? ई और आई का. ई डी एड, ई टी एड, ई डबल एल एल, आई पी इप, आई डबल एल इल, आई टी इट. ठीक है, तो इन्हीं से ये कुछ वर्ड्स बने हैं. सभी बच्चे इनको पढ़ेंगे और एक्सरसाइज कंप्लीट करेंगे. थैंक यू एवरीवन.